एक शांत खेत में रहती थी एक गाय बेला और एक कुत्ता मैक्स। बेला घास खाती और मैक्स भौंकता था। एक दिन एक छोटी सी चिड़िया अपने घोंसले से अचानक गिर गई। मैक्स ने देखा और मदद के लिए भौंकने लगा। बेला धीरे से आई और देखा चिड़िया को और प्यार से चिड़िया को उठा के घोंसले में रख दिया। उस दिन के बाद बेला और मैक्स बन गए अच्छे दोस्त। एक शांत गाय, एक शांत शाम का समय, एक चंचल कुत्ता और एक प्यारी दोस्ती।